अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हनान लाइट चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसान की ग़ज़ा के लिए बहुत से जानवर और परिंदों के गोश्त का एहतमाम फरमाया है। इस कुर्राए अर्ज़ पे लातादाद जानवर, चौपाए, परिंदे, दरिंदे और पानी के जानदार पाए जाते हैं। इंसान के लिए जानना ज़रूरी है कि उसके लिए किस चीज़ का गोश्त हलाल है और किस चीज़ का हराम। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हलाल व हराम जानवरों और परिंदों की पहचान कैसे की जाए और चंद एक मशहूर जानवरों और परिंदों के हराम व हलाल होने के बारे में भी आपको आगाह करेंगे। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब फरमा लें और साथ लगे घंटी के निशान को दबा दें ताकि हर नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुँचती रहे। दोस्तों, कीले वाला जानवर जो कीले से शिकार करता हो यानी नोकीले दांत से शिकार करता हो, जैसे शेर, गीदड़, लोमड़ी, बिच्छू, कुत्ता वगैरह के इन सब के नोकीले दांत होते हैं और शिकार भी करते हैं, लिहाजा ऐसे जानवरों का गोश्त हलाल नहीं। ऊंट के दांत अगरचे नोकीले होते हैं मगर वो शिकार नहीं करता, लिहाजा वो इस हुक्म में दाखिल नहीं है। पंजा वाला परिंदा जो पंजा से शिकार करता है वो हराम है, जैसे शिकरा, बाज, चील। हशरातुल अर्द हराम है, जैसे चूहा, छिपकली, गिरगिट, घोंस यानी बड़ा चूहा, सांप, बिच्छू, भेड़, मच्छर, पिस्सू, खटमल, मक्खी, मेंढक वगैरह ये सब हराम हैं। घरेलू गधा और खच्चर हराम है। घोड़े के मुतालिक रिवायतें मुख्तलिफ हैं। ये आलाए जिहाद है। बाज़ फुक़हा ने इसे खाना मकरूह लिखा है। कछुआ खुश्की का हो या पानी का हराम है। गराबुल बुका यानी वो कौवा जो मुर्दार खाता है हराम है। पानी के जानवरों में सिर्फ मछली हलाल है। जो मछली पानी में मरकर तैर गई यानी जो बगैर मारे अपने आप मरकर पानी की सतह पर उलट गई वो हराम है। मछली को मारा और वो मरकर उल्टी तैरने लगी, ये हराम नहीं है। पानी की गर्मी या सर्दी से मछली मर गई या मछली को डोरे में बांधकर पानी में डाला और मर गई, या पानी में कोई ऐसी चीज़ डाली जिससे मछलियां मर गईं और ये मालूम है कि इस चीज़ के डालने से मरी हैं, या घड़े में मछली पकड़कर डाल दी, इसमें पानी थोड़ा था या जगह की तंगी की वजह से मर गईं, इन तमाम सूरतों में मछली हलाल है। झींगा चूंकि शक्ल व सूरत में कीड़ों की तरह यानी हशरातुल अर्द की तरह लगता है, लिहाजा इससे बचना ही बेहतर है। बाज़ गाय बकरियां जो गलीज खाने लगती हैं इन्हें जलाला कहते हैं। इनके बदन और गोश्त में बदबू पैदा हो जाती है। इसी तरह वो मुर्गियां जो गलीज खाने लगती हैं इनको कई दिन तक बांध रखें कि निजासत न खाएं। जब बदबू जाती रही हो ज़बह करके खा सकते हैं। और वो बकरा जो खस्सी नहीं होता वो अक्सर पेशाब पीने का आदी होता है और उसमें ऐसी सख्त बदबू पैदा हो जाती है, वो जिस रास्ते से गुजरता है वो रास्ता बदबूदार हो जाता है। इसका हुक्म भी जलाला का है। अगर इसके गोश्त से बदबू दूर हो जाए तो खा सकते हैं, वरना मकरूह व ममनू है। आखिर में एक हदीस जिक्र करते हैं जो हलाल व हराम की पहचान में बहुत बड़ा असूल है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम कुचलियों वाले दरिंदों और नाखूनों वाले परिंदों को खाने से मना फरमाया है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। लाइक कर दें और दोस्तों के साथ ये अजीम मालूमात को शेयर भी करें। दोस्तों, इस वीडियो का पार्ट 2 बनना चाहिए या नहीं, कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। इसके साथ अपने भाई को इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया, आपने हमारी वीडियो को देखा। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।